हेलो। हेलो। अरे जानू, कहाँ हो तुम? किसके साथ हो? पहले ये बताओ, किसके साथ हो अभी? नहीं नहीं, मुझे सब पता चल रहा है। तुम किसी और के साथ ही हो, मुझे पता है। अब मुझसे झूठ मत बोलना, ठीक है? सुनो, तुम्हारा वो फ्रेंड, वो मुझे बार बार कॉल कर रहा है। हाँ वही, वो। अरे क्यों कर रहा है वो कॉल? जाकर उससे पूछो ना, मुझे बार बार कॉल क्यों कर रहा है। और हाँ, सुनो तुम, वो क्या बोल रहा था जानते हो? उसको छोड़ दो। मैं तुमसे प्यार करता हूँ। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर दूंगा। अरे क्या बकवास है ये सब ड्रामा मुझे मत दिखाओ, समझे? बस, बहुत हो गया। अब सो जाओ। हाँ, मैं भी सोने जा रही हूँ।